ये कहाँ से मगरमच्छ आ गया? अरे ये तो मेरी बकरी को खा जाएगा। अरे भागो तुम सब। अरे ये तो खा गया उसको, छोटी को। अरे तुम भाग के जाओ, मालिक को बता के आओ। मालिक वो अपनी बकरी छोटी वाली वो खा गया। मगरमच्छ आया है। मैं जा रहा हूँ, अपने मालिक से बता के आता हूँ। जब तक मैं जा रहा हूँ आप लोग एक लाइक एक सब्सक्राइब कर दो भाई। मालिक बाहर मगरमच्छ आया है, बकरी को खा गया। आप चलो उसको मार डालो। मैं जा रहा हूँ बंदूक लेने, बंदूक लेके चलता हूँ। उसको मगरमच्छ को तो मार डालूंगा। ये मारा, धड़ धड़ धड़, मगरमच्छ मर गया। ये भी मेरी बकरी